नो लॉजिक थिंग्स अबाउट बोट दैट विल एक्चुअली ब्लो योर माइंड। नो लॉजिक नंबर 1। गाइस अगर आपको पता होगा कि अगर हम काम करते हैं तो भी हमको भूख लगती है गाइस, अगर हम चलते हैं तो भी हमको भूख लगती है गाइस, तो गाइस अगर हम इस बोट पर बैठे पर हमको भूख नहीं लगता भाई, ये कैसे हो सकता है? हम चलते तो भूख लगती है, अगर हम बोट पर नहीं बैठे तो भूख नहीं लगती गाइस, क्या? नो लॉजिक नंबर 2। गाइस नंबर 2 ये है कि भाई ये बोट भाई जमीन में भी चलता है भाई, मैं अभी जमीन में हूँ और ये बोट चल रहा है भाई, इसका सीधे कनेक्शन है गाइस जादू से भाई, ये जादू ही बोट है रे, कैसे चल सकता है रे लैंड पर बोट। सब्सक्राइब फॉर मोर माइनक्राफ्ट videos।